हेलो एवरीबॉडी, वेलकम अगेन इन माय नेक्स्ट लेक्चर इन मैट्रिक स्पेसेस एंड द टुडेज टॉपिक इज कॉम्पैक्ट मैट्रिक स्पेसेस पार्ट थ्री। इससे पहले पार्ट वन और पार्ट टू हम डिस्कस कर चुके हैं एंड टुडे वी आर टेकिंग पार्ट थ्री। माय सेल्फ डॉक्टर जयपाल सिंह, एसोसिएट प्रोफेसर डिपार्टमेंट ऑफ मैथमेटिक्स DBS PG कॉलेज देहरादून। सो लेट अस स्टार्ट। Today we will discuss the finite intersection property, Bolzano-Weierstrass property and sequentially compactness. So first of all we take finite intersection property. So the definition of finite intersection property is a collection C of subsets of a space X is said to be or is said to have finite intersection property if every finite subfamily of C has a non-empty intersection. Means ये अगर C X के subsets की family है, कोई भी family है, और अगर इसकी कोई भी finite subfamily हम लें, उसका intersection non-empty आए, then we say that C is a family with FIP or with finite intersection property. See, if C star is finite subfamily of this, any finite subfamily, ये कोई particular नहीं है, then intersection of members of C star is non-empty, means I is equal to 1 to n, G lambda I is non-empty. And then we say that C has FIP, means ये जो family थी शुरू में, इसको हम कहते हैं, it has finite intersection property. So let us take an example of this. Let Ru be usual metric space and C is equal to 0, 1 by n, such that n belongs to n, be a family of open intervals of R. Then C has finite intersection property, since if we take any finite subfamily of this, then it contains the open intervals of the type 0, AI, says that I is equal to 1 to M, and AI is of type 1 upon I, like this, so, or 1 upon J, something like that. Since these are 1 upon N, 1 upon N plus 1, like this, kuch bhi ho sakta hai, but this is less than equal to 1 and greater than 0. So if we take a number a naught, which is equal to minimum a1 comma a2 comma and so on am, then intersection of all these interval I is equal to 1 to m 0 comma ai, this is equal to 0 comma a naught, and which is not empty. For example, agar maan lijiye hum do isme do teen interval le rahe hain, ek hai 0 se 1 by 3, dusra hai 0 se 1 by 5, teesra hai 0 se 1 by 8. तो 0 से 1 बाई 8 वाला जो इंटरवल है वो सबसे छोटा होगा और वो इन सब का इंटरसेक्शन आ जाएगा, राइट? तो ये जो हुआ C, दिस इज ए फैमिली विद फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी। लेट अस टेक अनदर एग्जांपल। एग्जांपल नहीं, हम थ्योरम ले रहे हैं। लेट अस टेक एन इंपॉर्टेंट थ्योरम ऑन फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी। A metric space X is said to be compact, or a metric space X is compact if and only if every family of closed subsets of X with finite intersection property has a non-empty intersection. Means C कोई भी family हो जो with FIP हो, मतलब finite intersection property रखती हो, तो C का overall intersection भी empty आना चाहिए। देखिए यहाँ पर दो चीजें, समझना। जैसे फॉर एग्जाम्पल आप इस सी को देखें, ये सी है, दिस इज ए फैमिली। अगर हम कह रहे हैं सी हैज एफआईपी, फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी, तो इसकी फाइनाइट सब फैमिली हम लेंगे और उनका इंटरसेक्शन लेंगे, वो नॉन एम्प्टी आना चाहिए। और अगर हम कह रहे हैं सी हैज ए नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन, तब हमें इसकी फाइनाइट फैमिली लेने की जरूरत नहीं है, तब हम लेंगे इसके सभी मेंबर्स का इंटरसेक्शन, राइट? तो यहाँ थ्योरम का स्टेटमेंट ये है, ए मैट्रिक्स स्पेस एक्स इज कॉम्पैक्ट इफ एंड ओनली इफ every family of closed subsets of X with FIP has a non-empty
intersection. So let's take the proof now. Let X be a compact metric space and let C is equal to G lambda such that lambda belongs to index set B, a family of closed subsets of X with FIP. ये हमने ले लिया. अब क्या प्रूव करना बाकी है? To prove intersection lambda belongs to index set G lambda is equal to non-empty है. इसका non-empty है. C जो family with FIP है और C का overall intersection इसके members का हमें non-empty प्रूव करना है. इस टाइप की फैमिली को फिक्स फैमिली भी बोलते हैं. इफ सी इज फिक्स, तो यहाँ इंटरसेक्शन ये भी लिखा रहता है. इफ सी इज फिक्स फैमिली, सी इज फिक्स फैमिली मतलब नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन. तो इसको हम कॉन्ट्रडिक्शन से प्रूव करेंगे. सपोज इफ पॉसिबल दिस इंटरसेक्शन जी लैम्डा इज एम्प्टी, क्योंकि नॉन एम्प्टी तो हमें दिखा नहीं है. और मान लीजिए एम्प्टी लें तो क्या होगा भाई? देन टेकिंग कॉम्प्लीमेंट ऑन बोथ साइड्स, इनका कॉम्प्लीमेंट लिया, ये आ गया हमारे पास intersection lambda belongs to intersect g lambda complement and empty complement and this is equal to, इसमें डी मॉर्गन्स लॉ लगाया, इंटरसेक्शन का यूनियन हो जाएगा और ये कॉम्प्लीमेंट अंदर लग जाएगा इसमें. तो यूनियन लैम्डा बिलोंग्स टू इंडेक्स सेट जी लैम्डा कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू एक्स सिंस एम्प्टी कॉम्प्लीमेंट इज होल ऑफ एक्स. सो दिस इज इक्वल टू, यदि सोच दैट ये जो जी लैम्डा कॉम्प्लीमेंट टाइप के सेट हैं इनको अगर हमने कलेक्ट कर लिया तो ये तो होल एक्स के इक्वल आ रहा है. इट मीन्स ये जो फैमिली है दिस इज ए ओपन कवर ऑफ एक्स, दिस इज एन ओपन कवर ऑफ एक्स. बट एक्स इज कॉम्पैक्ट सो देयर एग्जिस्ट ए फाइनाइट सब कवर जी लैम्डा आई कॉम्प्लीमेंट सच दैट आई इज इक्वल टू 1 टू अप टू एन एंड सच दैट आई इज इक्वल टू यूनियन 1 टू एन हो गया ये जी लैम्डा आई कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू एक्स. C कॉम्पैक्ट है तो अगर ये इसका कवर बना रही है ये फैमिली तो इसकी सब फैमिली एक आएगी जो X को कवर करेगी. सीधी सीधी जी बात, तो ये आ गया हमारे पास. दोनों साइड में फिर से हमने कॉम्प्लीमेंट लिया तो ये X कॉम्प्लीमेंट और ये कॉम्प्लीमेंट अंदर चला गया, ये फिर इंटरसेक्शन हो गया और ये एम्प्टी आ गया है ना. इंटरसेक्शन I इक्वल टू 1 टू n g लैम्डा I इक्वल टू एम्प्टी. तो ये क्या आया हमारे पास? अगर हमने ये लिया था कि सपोज इफ पॉसिबल दिस इज empty, होल फैमिली के मेंबर्स का इंटरसेक्शन empty है, तो क्या आया? इसके फाइनाइट नंबर ऑफ मेंबर का इंटरसेक्शन भी empty आ गया. और ये तो contradiction आ गया. क्यों आया contradiction? Because C is given with FIP. C's family जो है वो finite intersection property रखती है, इसलिए contradiction आया. तो यहाँ हमने लिखा this is a finite subfamily of C with empty intersection and this is a contradiction to the hypothesis that C is with FIP. Hence, intersection lambda belongs to index set G lambda is non-empty. ये यहाँ non-empty आना चाहिए था, ये थोड़ा सा गलत लिखने में छूट गया यहाँ पर. This is non-empty. Read this. This is non-empty. Converse part of the theorem. Converse part के लिए suppose every family of closed subsets of X with finite intersection property has a non-empty intersection. ये हमने assume कर लिया. To prove X is compact. ये X compact prove करना है. अब compact prove करने के लिए सीधा सीधा सा हमें क्या करना होता है? एक open cover लेंगे, उसका finite sub cover निकालना है. So let C is equal to G lambda such that lambda belongs to index set be an open cover of X. Then क्या होगा? इसके members का union X के equal होगा. अब हम फिर से कॉम्प्लीमेंट लेते हैं इस साइड में दोनों तरफ, तो क्या आ गया? ऐसे ये और इधर एक्स कॉम्प्लीमेंट. इसमें फिर डी मॉर्गन्स लॉ लगाया, इंटरसेक्शन लैम्डा बिलोंग्स टू इंडेक्स सेट जी लैम्डा कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू एम्प्टी. एंड दिस सोच दैट ये फैमिली, अगर जी लैम्डा कॉम्प्लीमेंट की जो हम फैमिली बनाएंगे, अब हम कॉम्प्लीमेंट की फैमिली बनाएंगे ऐसे, तो ये ऐसे क्लोज सेट्स की फैमिली है. बी ए फैमिली ऑफ क्लोज सेट्स ऑफ एक्स with empty intersection, है ना, इसकी फैमिली का इंटरसेक्शन empty है. So by hypothesis, there exists a finite subfamily of F, say G lambda I is equal to 1 to n, such that intersection is empty. तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि F हमारे पास फैमिली है क्लोज सबसेट्स की, X के क्लोज सबसेट्स हैं इसमें, और जिनका इंटरसेक्शन हम ले रहे हैं तो वो एम्प्टी आ रहा है. ये देखिए यहाँ पर,
So by hypothesis, there exists a finite subfamily of F. और मान लीजिए वो फाइनाइट सब फैमिलीज की ये हैं, जी लैम्डा आई कॉम्प्लीमेंट सच दैट आई इक्वल टू 1 to n सच दैट इंटरसेक्शन ऑफ दिस विल बी एम्प्टी। यहाँ पर ये हाइपोथेसिस हमारा एक्चुअली क्या था, हाइपोथेसिस ये था कि इफ सी, देखिए हाइपोथेसिस हमने क्या लिया इसमें, कि सपोज एवरी फैमिली ऑफ क्लोज सबसेट्स ऑफ एक्स विद फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी हैज ए नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन। अगर कोई फैमिली है जिसका जो फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी रखती है, कोई भी क्लोज सेट्स की ऐसी फैमिली है जो फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई कर रही है, तो देन इट हैज ए नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन, राइट। तो हमने क्या आगे यूज किया, वो इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट यूज किया। कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट क्या है, यहां पर देखिए हमें ये दे रखा था सी स्टार, मैंने यहां लिखा है स्टार इसलिए बनाया था कि यहां पर कंफ्यूजन ना हो आपको, थोड़ा भी जरा भी कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। यहाँ स्टूडेंट्स थोड़ा कन्फ्यूज करते हैं कि हाइपोथेसिस में तो कुछ और ही लिखा है हमारे पास, तो एक्चुअली हाइपोथेसिस में जो लिखा है वो ये है। यहाँ पर आप देखिएगा कि सी इज ए फैमिली यहाँ पर विद एफ आई पी, सी इज ए फैमिली विद एफ आई पी, देन सी हैज नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन, ये हमें दे रखा है हाइपोथेसिस ये है। इसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव स्टेटमेंट क्या हो, अगर मान लीजिए सी has empty intersection, मतलब नॉन एम्प्टी के बजाय इसमें नॉट एक और लग गया, इसका मतलब सी हैज नॉन एम्प्टी इंटरसेक्शन, तो क्या आना चाहिए, देन सी इज विदाउट एफ आई पी, राइट। ये लॉजिकल स्टेटमेंट होते हैं, इफ ए इम्प्लाइज बी देन नॉट बी इम्प्लाइज नॉट ए, अगर ए ट्रू है तो बी ट्रू होगा, अगर बी ट्रू नहीं है तो ए ट्रू नहीं होगा, नॉट बी देन इट डज इम्प्लाई इट इम्प्लाइज नॉट ए। सो ये हमने यहाँ पर यूज किया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी एक फाइनाइट सब फैमिली इस तरह की होगी जिसका इंटरसेक्शन एम्प्टी है, दोनों साइड में कॉम्प्लीमेंट लिया और कॉम्प्लीमेंट अंदर ले गए, डी मॉर्गन्स लॉ लगाए, दिस इज होल एक्स, इट मींस यहाँ से क्या आ गया, जी लैम्डा आई सेज दैट आई इक्वल टू 1 टू एन इज ए फाइनाइट सब फैमिली ऑफ सी दैट कवर्स एक्स, हेंस एक्स इज कॉम्पैक्ट। सो इस हिसाब से हमारे पास एक्स कॉम्पैक्ट आ गया, एंड दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरम ऑन फाइनाइट इंटरसेक्शन प्रॉपर्टी। नेक्स्ट हम लेते हैं, इसकी एक कॉरोलरी है ये, डू योर सेल्फ, इफ एक्स इज कॉम्पैक्ट इफ एंड ओनली इफ एवरी फैमिली ऑफ क्लोज सबसेट्स ऑफ एक्स विद एम्प्टी इंटरसेक्शन हैज ए फाइनाइट सब फैमिली विद एम्प्टी इंटरसेक्शन। नेक्स्ट डेफिनेशन, बोल्जेनो वेरस्ट्रास प्रॉपर्टी, तो स्पेस एक्स इज सेट टू हैव बी डब्ल्यू पी, शॉर्ट में हम बोल्जेनो वेरस्ट्रास प्रॉपर्टी को लिखेंगे बी डब्ल्यू पी। A space X is said to have Bolzano-Weierstrass property if every infinite subset of X has a limit point. मतलब X का कोई भी infinite set है तो उसका एक limit point exist करे, तो in that case हम कहेंगे कि X जो है Bolzano-Weierstrass property रखता है। इसके ऊपर एक बड़ी important theorem है, एवरी कॉम्पैक्ट मेट्रिक स्पेस हैज बोल्जेनो वेरस्ट्रास प्रॉपर्टी। तो प्रूफ, लेट एक्स बी ए कॉम्पैक्ट मेट्रिक स्पेस एंड ए बी इनफाइनाइट सबसेट ऑफ एक्स, टू प्रूव ए हैज अ लिमिट पॉइंट, इसको भी हम कॉन्ट्रडिक्शन से प्रूव करेंगे। सपोज इट पॉसिबल दैट ए हैज नो लिमिट पॉइंट, तो अगर इसका लिमिट पॉइंट एग्जिस्ट नहीं कर रहा है, देन फॉर एवरी एक्स बिलोंग्स टू एक्स means there exist rx greater than 0 such that sx rx intersection a minus x is empty. अगर x इसका एक लिमिट पॉइंट होता तो हम यहाँ नॉन एम्प्टी लिखते हैं, ये लिमिट पॉइंट की कंडीशन है कि एवरी ओपन स्फेयर सेंटर्ड एट x contains at least one point of a other than x. ये लिमिट पॉइंट की डेफिनेशन है, अगर लिमिट पॉइंट हो, अगर नहीं है तो ये एम्प्टी आ जाएगा। सो ये स्फेयर है एस एक्स आर एक्स इंटरसेक्शन ए, तो ये या तो एम्प्टी होगा या इसमें एटमोस्ट एक पॉइंट कॉमन होगा स्मॉल एक्स, क्योंकि एम्प्टी माइनस एक्स तो एम्प्टी आ जाएगा, या एक्स माइनस एक्स तो भी ये एम्प्टी आ जाएगा, राइट। तो इन दिस वे दिस स्फेयर कंटेन्स एटमोस्ट वन पॉइंट ऑफ ए, यहाँ लिखा है हमने। बट फिर से हम दोबारा इसको लिखते हैं, यहाँ से कुछ और निकालेंगे कि जो पॉइंट है एक्स, ये इसको बिलोंग कर रहा है स्फेयर को, और स्फेयर इसका सबसेट है।
अगर हमने इसका सेट बना लिया ये, तो इसे ये सिंबल सबसेट में कन्वर्ट हो जाएगा, ये कंडीशन ऐसे बन गई। और ये जो कंडीशन है कैपिटल एक्स के यानी स्पेस के हर एक पॉइंट के लिए ट्रू है, तो हम यहाँ इसको वेरी करा दे रहे हैं, यूनियन लगा दिया और वेरी किया ओवर ऑल पॉइंट्स ऑफ कैपिटल एक्स यानी स्पेस के पॉइंट के ऊपर, एंड ये इस तरह से यूनियन आ गया। हर एक पॉइंट के साथ में एक स्फीयर भी चेंज हो जाएगा एंड दिस इज सबसेट ऑफ एक्स। राइट हैंड साइड में तो हर बार एक्स ही आएगा, सो लेफ्ट साइड में क्या हुआ, हमने कैपिटल एक्स स्पेस के एक एक पॉइंट को कलेक्ट कर लिया, सो दिस इज होल एक्स एंड दिस इज सबसेट ऑफ दिस एंड दिस सबसेट ऑफ एक्स। तो यह इन इस कंडीशन को हम कंबाइन करके लिखें तो दिस विल बी एक्स इज इक्वल टू यूनियन दिस। तो ये कंडीशन क्या है, ए इज ए सबसेट ऑफ बी एंड बी इज ए सबसेट ऑफ ए, लाइक दिस, सो दिस इज एक्स इज इक्वल टू यूनियन दिस। तो दिस शोज दैट ये जो स्फीयर्स हैं एस एक्स आर एस टाइप के सब स्फीयर, तो ये एक्स एक ओपन कवर बना दे रहे हैं, लेकिन एक्स तो कॉम्पैक्ट है, तो अगर एक्स कॉम्पैक्ट है तो इस कवर का एक फाइनाइट सब कवर एग्जिस्ट करेगा, है ना, इसका एक फाइनाइट सब कवर एग्जिस्ट कर सकते हैं। मान लीजिए वो ये है एस एक्स आर एक्स आई आई इक्वल टू वन टू एन, राइट, और भले ये फाइनाइट सब कवर हो लेकिन ये इसको एक्स को कवर करेगा, तो इसके मेंबर्स का यूनियन यानी एस एक्स आर एक्स आई आई इक्वल टू वन टू एन, दिस इज होल एक्स, राइट, होल एक्स आ गया। तो इन स्फीयर्स ने एक्स को कवर कर दिया। अब हम क्या करेंगे, दोनों साइड में जो सेट ए है उसके साथ में इंटरसेक्शन लिया और इधर भी ए इंटरसेक्शन एक्स किया, क्योंकि ए एक्स का सबसेट है तो ए इंटरसेक्शन एक्स इज ए, ए इंटरसेक्शन एक्स इज ए, तो राइट हैंड साइड में तो ए हो गया। अब लेफ्ट हैंड साइड में देखते हैं, बट ये जो एस एक्स आर एक्स या आर एक्स आई जो भी है स्फीयर, ये इस स्फीयर में और दिस होल सेट जो ए है इसमें केवल एक ही पॉइंट कॉमन है, एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा एक पॉइंट कॉमन है ना, हो सकता है किसी में कॉमन भी ना आए लेकिन ज्यादा से ज्यादा एक पॉइंट कॉमन। और ये हमने कितने सेट्स का यूनियन लिया, ये स्फीयर का, ये एन स्फीयर्स का यूनियन लिया। तो क्या होगा, ये जो यूनियन है यूनियन एस एक्स आर एक्स आई ये एन सेट्स का यूनियन है, तो इसमें ज्यादा से ज्यादा ए सेट के एन पॉइंट्स होंगे, राइट, तो वही हमने लिखा। बट लेफ्ट हैंड साइड इज ए फाइनाइट सेट एज इट मे कंटेन एटमोस्ट एन पॉइंट्स, सिंस ये एक स्फीयर में इसका एक ही पॉइंट होता है। तो यहां से हम क्या करें, लेफ्ट हैंड साइड में तो यह फाइनाइट सेट हो गया, ए इंटरसेक्शन एटमोस्ट एन पॉइंट कॉमन है इसमें, तो ये फाइनाइट सेट हो गया। और राइट हैंड साइड में ए, दिस इज ए कॉन्ट्रडिक्शन, कॉन्ट्रडिक्शन क्यों है, क्योंकि ए को हम इनफाइनाइट सेट लेकर के चले थे, दिस इज ए कॉन्ट्रडिक्शन, हैंस ए हैज ए लिमिट पॉइंट। ये कॉन्ट्रडिक्शन आया क्यों है, ये कॉन्ट्रडिक्शन आया है, हमने एक अजम्पशन लिया था कि सपोज इफ पॉसिबल ए हैज नो लिमिट पॉइंट, तो वो अजम्पशन हमारा गलत है, उस अजम्पशन की वजह से ये कॉन्ट्रडिक्शन आ रहा है। तो क्या होना चाहिए, ए हैज ए लिमिट पॉइंट, तो दिस इज द प्रूफ ऑफ दिस थ्योरम। नेक्स्ट अनदर डेफिनेशन एंड दैट इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट मेट्रिक स्पेस या सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट स्पेस। तो डेफिनेशन है, ए मेट्रिक स्पेस एक्स इज सेड टू बी सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट इफ एवरी सीक्वेंस इन एक्स हैज ए कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस। सीक्वेंसली थोड़ा सा नाम से ही आप समझिए, सीक्वेंस रिलेटेड कुछ है ये, कि ए मेट्रिक स्पेस एक्स इज सेड टू बी सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट इफ एवरी सीक्वेंस इन एक्स हैज ए कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस। लेट अस टेक एन एग्जाम्पल ऑफ दिस, एवरी फाइनाइट सबसेट ऑफ ए मेट्रिक स्पेस एक्स इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट। क्यों, स्पेस में खुद ही फाइनाइट पॉइंट है। लेट ए बी ए फाइनाइट सबसेट ऑफ एक्स, एवरी फाइनाइट सबसेट ऑफ ए मेट्रिक स्पेस एक्स इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट। हाँ राइट, सॉरी एक्स का नहीं, यहां पर इसके सबसेट की बात हो रही। अगर हम स्पेस का एक सबसेट लें ए विच इज फाइनाइट, तो हम ये दिखाएंगे कि ए इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट, राइट। तो यहां पर इफ एक्स एन बी ए सीक्वेंस इन ए देन इट विल बी ऑफ द फॉर्म एक्स एन। सो यहां पर जो सीक्वेंस बनी है हमारे पास एक्स एन दिस इज इक्वल टू एक्स वन एक्स टू एक्स एन कोमा एक्स कोमा एक्स कोमा एक्स एन सो ऑन,
ये ऐसा क्यों है? क्योंकि ए फाइनाइट सेट है, तो और ये सीक्वेंस एक्शन हमने ए में लिया है, तो क्या होगा, सीक्वेंस में कुछ पॉइंट्स के बाद रिपीटेशन शुरू हो जाएगा, और ये जो रिपीटेशन हो रहा है पॉइंट्स का, ये पॉइंट जो रिपीट कर रहा है, इसी पॉइंट को लेकर के हम एक सब सीक्वेंस बना लेते हैं विच ऑब्वियसली कन्वर्जेस टू एक्स, क्यों, ये कॉन्स्टेंट सीक्वेंस है। सो लेट अस टेक अनदर एग्जाम्पल, सब स्पेस ए 01, ओपन इंटरवल 01 का एक सब स्पेस ले हम ऑफ रियल लाइन, सो दिस इज नॉट कॉम्पैक्ट। एज क्यों नहीं कॉम्पैक्ट है, क्योंकि हम एक्स एन इज इक्वल टू 1/n, दिस इज ए सीक्वेंस इन ए, ये इसमें सीक्वेंस है, बट इसकी जो लिमिट है 0 वो इसके अंदर नहीं है। कोई भी सब सीक्वेंस लेंगे अगर, तो वो 0 पे कन्वर्ज करेगी, और 0 ए के अंदर पॉइंट नहीं है, हेंस ए जो है सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट नहीं है। नेक्स्ट थ्योरम ऑन दिस, दैट x इज ए सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट, देन x हैज BWP, एंड इफ x हैज BWP देन x इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट। तो यहां पर हम जो है सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट में और बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी वाले स्पेस में एक रिलेशन डेवलप करेंगे, और ये आपस में क्या कह रहे हैं कि अगर स्पेस सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट है तो ये बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी रखेगा, अगर ये बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी रखता है तो ये सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट होगा। सो लेट अस फर्स्ट टेक एक्स बी सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट, एंड टू शो दैट एक्स हैज बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी, लेट ए बी सबसेट ऑफ एक्स। बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी में क्या दिखाना होता है हमें, कि x का कोई भी इनफाइनाइट सेट है वो लिमिट पॉइंट रखेगा। सो लेट xn बी ए सीक्वेंस इन a विद इनफाइनाइट मेनी डिस्टिंक्ट पॉइंट्स, दिस इज पॉसिबल एज a इज इनफाइनाइट, राइट, एंड सिंस a इज सबसेट ऑफ x, सो xn इज आल्सो ए सीक्वेंस इन x, बट x इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट, सो देयर एग्जिस्ट कन्वर्जेंट सीक्वेंस xn के ऑफ xn इन x, क्योंकि हमने शुरुआत कहां से की कि a में एक सीक्वेंस लिया और a x का सबसेट है, तो वो सीक्वेंस x में भी होगी, और x जो है सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट है, तो इसकी हर एक सीक्वेंस की कन्वर्जेंट सीक्वेंस एग्जिस्ट करेगी, तो वो हमने डेफिनेशन लगाई है सीक्वेंसली कॉम्पैक्टनेस की। तो लेट xn के बी ए सब सीक्वेंस ऑफ xn इन x, देन इट विल कन्वर्ज टू ए पॉइंट स्मॉल x, मान लीजिए इन x। आवर एम इज टू शो दैट दिस स्मॉल x बिलोंग्स टू a, दैट इज xn k कन्वर्ज टू x इन a। सिंस xn k कन्वर्ज टू x इन x, सो फॉर एवरी एप्सिलॉन ग्रेटर देन 0 sx एप्सिलॉन, हर एक ओपन स्फीयर सेंटर्ड एट x विल कंटेन ऑल पॉइंट्स ऑफ द सीक्वेंस एक्सेप्ट फाइनाइट नंबर ऑफ देम। सो ये स्फीयर में भी सीक्वेंस के सारे पॉइंट आएंगे कुछ फाइनाइट पॉइंट्स को छोड़ करके, राइट, बट xn k बिलोंग्स टू a, सो sx epsilon इंटरसेक्शन a माइनस x इज नॉन एम्प्टी, क्योंकि ये सीक्वेंस a में भी है, ये सीक्वेंस a में भी है, तो a के बहुत सारे पॉइंट इस स्फीयर के अंदर होंगे, इसका मतलब इस स्फीयर का और a का इंटरसेक्शन किया हमने, तो बहुत सारे पॉइंट हमारे पास को मना है, उनमें से अगर एक पॉइंट निकाल भी दिया तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, तो ये नॉन एम्प्टी आ गया, हेंस x इज अ लिमिट पॉइंट ऑफ a, एंड हेंस द स्पेस x हैज बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी। तो फर्स्ट पार्ट हमने इसका प्रूव कर दिया। कन्वर्सली लेट x हैज बोल्जेनोवर स्ट्रेस प्रॉपर्टी टू प्रूव x इज सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट। सो लेट सीक्वेंसली कॉम्पैक्ट के लिए क्या करना है, इसमें एक हम सीक्वेंस लेंगे और उसकी कन्वर्जेंट सीक्वेंस निकालनी है, बस ये हमारा एम है इसमें के। सो लेट xn बी ए सीक्वेंस इन x, लेट r बी रेंज सेट ऑफ सीक्वेंस xn। यहां पर हम दो केस लेंगे, केस वन व्हेन रेंज सेट r इज फाइनाइट, देन r इज इक्वल टू x1 को मैं x2 को मैं x3 एंड सो ऑन को मैं xn को मैं xxx, ये रिपीट हो जाएंगे पॉइंट, क्योंकि सीक्वेंस में तो इनफाइनाइट पॉइंट होते हैं, और जब रेंज सेट इसका फाइनाइट है तो इस फॉर्म का होगा।
एंड हेंस एक्स एन के इज इक्वल टू एक्स इज ए कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस ऑफ एक्स एन। यहाँ से इन पॉइंट्स को लेकर के एक सब सीक्वेंस हम बना लेंगे तो वो कन्वर्जेंट होगी। तो फर्स्ट पार्ट मत हो गया। केस टू, व्हेन रेंज सेट आर इज इनफाइनाइट, रेंज सेट जो है इनफाइनाइट हो, देन बाय हाइपोथेसिस, हाइपोथेसिस क्या थी कि एक्स हैज बोल्जैनोवर्स्ट्रैस प्रॉपर्टी। और बोल्जैनोवर्स्ट्रैस प्रॉपर्टी क्या कहती है भाई कि इस स्पेस का हर एक इनफाइनाइट सेट एक लिमिट पॉइंट रखेगा, देयर एग्जिस्ट ए लिमिट पॉइंट ऑफ एवरी इनफाइनाइट सबसेट ऑफ एक्स। ये बोल्जैनोवर्स्ट्रैस प्रॉपर्टी है। तो जब आर हमने इनफाइनाइट लिया है तो आर हैज अ लिमिट पॉइंट से एक्स, इसका भी एक लिमिट पॉइंट होगा। एंड सो एवरी ओपन स्फीयर एस एक्स आर हैज इनफाइनाइट मेनी पॉइंट्स ऑफ आर अदर देन एक्स। देखिए लिमिट पॉइंट की डेफिनेशन एक्चुअली ये है कि ए पॉइंट एक्स बिलोंग्स टू स्पेस इज सेट टू लिमिट पॉइंट ऑफ ए सेट ए इफ एवरी ओपन स्फीयर सेंटर्ड एट एक्स कंटेन्स ए पॉइंट ऑफ ए अदर देन एक्स। यहां से डेफिनेशन स्टार्ट होती है। लेकिन एक थ्योरम भी है कि पॉइंट एक्स बिलोंग्स टू स्पेस इज सेट टू ए लिमिट पॉइंट ऑफ सेट ए विच इज सबसेट ऑफ एक्स इफ एवरी ओपन स्फीयर सेंटर्ड एट एक्स कंटेन्स इनफाइनाइट पॉइंट ऑफ दिस कंटेन्स इनफाइनाइट पॉइंट्स ऑफ द सेट। ये आता है तो वही हम यहां लगा रहे हैं, हैज इनफाइनाइट मेनी पॉइंट्स ऑफ आर। देन फॉर अगर हम r को 1 लें, r हमने 1 लिया तो इसके अंदर मान लीजिए एक पॉइंट है, हम इनफाइनाइट को छोड़ दिए एक पॉइंट करें r इक्वल टू 1, देन देयर एग्जिस्ट एक्स एन 1 बिलोंग्स टू एस एक्स 1 विच इज डिफरेंट फ्रॉम x। इस स्फीयर के अंदर इस x पॉइंट से डिफरेंट a किया है। अगर r को हमने 2 लिया तो देयर एग्जिस्ट एक्स एन 2 मान लीजिए दूसरा पॉइंट आ रहा है बिलोंग्स टू एस एक्स 1 बाई 2 एंड सो ऑन। अगर r को k लिया तो देयर एग्जिस्ट एक्स एन k बिलोंग्स टू s x 1 by k and so on। इस तरह से चलते चलेंगे। तो इन दिस वे अगर हम देखें डी एक्स एन के कोमा एक्स इनके बीच का डिस्टेंस दिस इज लेस देन इक्वल टू 1 by k अकॉर्डिंग टू दिस। अगर ये पॉइंट इस स्फीयर के अंदर है तो इस पॉइंट का और सेंटर का स्फीयर के सेंटर के बीच का डिस्टेंस लेस देन 1 by k होगा। एंड एज k टेंस टू इन्फिनिटी दिस टेंस टू 0 एंड हेंस एक्स एन के कन्वर्स टू एक्स। ये जो सब सीक्वेंस है ये एक्स पे कन्वर्ज कर रही है। इन दिस वे वी हैव शोन दैट एवरी सीक्वेंस इन एक्स हैज ए कन्वर्जेंट सब सीक्वेंस और एक्स इज सीक्वेंशियली कॉम्पैक्ट, दिस इज फॉर सीक्वेंशियली कॉम्पैक्ट हेंस प्रूव। टुडे वी हैव प्रूव्ड 3 थ्योरम्स, दीज आर वेरी इंपॉर्टेंट थ्योरम एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू ऑल्सो एंड फॉर